नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल वामलाल नेचुरोपैथी में स्वागत है। दोस्तों, सर्दी का मौसम शुरू हो रहा है। इस समय में हम लोग अक्सर सर्दी, खांसी व जुखाम आदि समस्याओं से ग्रसित हो जाते हैं। तो दोस्तों, हमने सोचा क्यों ना कलर व नमक थेरेपी द्वारा सर्दी से होने वाली बीमारियों से छुटकारा पाने का इलाज आपको बताया जाए। दोस्तों, इसके लिए आपको एक ग्रीन यानी हरे रंग व येलो यानी पीले रंग के स्केच पेन तथा एक वाइटनर अर्थात सफ़ेद स्याही की आवश्यकता पड़ेगी। अब पहले चित्र के अनुसार हरे रंग के स्केच से हाथ की हथेली पर ब्रैकेट में -45 तथा पीले रंग के स्केच से हाथ की हथेली की विपरीत सतह पर -55 लिख देना है। दोस्तों, यदि खांसी ज़्यादा आ रही हो तो दूसरे चित्र के अनुसार दाएं हाथ की तर्जनी व कनिष्ठिका उंगलियों के नाखून पर सफ़ेद स्याही लगा देना है। इस थेरेपी में प्रयोग होने वाली सावधानियों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसे आप अवश्य ही देखें। धन्यवाद दोस्तों।